अरे ऊपर फ्रीजर में बर्फ ही बर्फ है। मुझे वहाँ मत भेजना, मैं तो जाम जाऊंगा। लगता है फ्रिज हमसे नाराज है। नहीं, बस डोर बंद है, चलो प्लान बनाए। मेन फ्रिज का सुपरस्टार हूँ। केयरफुल टमाटर जी, टीम एक दूसरे का ध्यान रखो। मैं हूँ सुपर गजर, मैं हूँ आयरन गोभी, रेडी टू सेव किचन। अरे सब्जी काटने वाला चाकू कहाँ गया? टीम मिशन शुरू। मैं शेल्फ से प्लेट हटा देता हूँ। कल भी चाकू अपने आप मिला, आज भी नॉर्मल सब्जी सीबोर्ड गोभी हूँ। मुझे ये लगा होगा मिशन सेव। मैं आज फ्रिज में कैमरा लगा रही हूँ। टीम फ्रिज में कैमरा लग गया है, अब हम पकड़े जाएंगे। स्माइल करो और बिल्कुल मत हिलो।